तो आओ मैं आपको लेके चलती हूँ उस वाटरफॉल पे जो पूरे मसूरी में सबसे ज्यादा फेमस है। इसका नाम है केम्प्टी फॉल्स। तो लेक में से निकलने के बाद मैं आ जाती हूँ सीधा केम्प्टी में, जहाँ मुझे दिखती हैं कपड़ों की कुछ दुकानें और रेस्टोरेंट्स। ये कितनी बड़ी है। ये है नीचे वाला केम्प्टी फॉल। दो रास्ते हैं, एक नीचे वाले से भी केम्प्टी फॉल पड़ता है, ऊपर वाले से भी पड़ता है, पर ऊपर वाले में ना थोड़ी कम भीड़ होती है। अब इतने ठंडे पानी में उतरने का स्टंट तो मैं मारती नहीं हूँ, पर हाँ फोटो जरूर खिंचवा लेती हूँ। तो ये फॉल आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। ओके बाय।